इंडियन रेलवे के वॉशरूम में और लोगों की क्रिएटिविटी मैं दिखाता हूँ तुम्हें। एज यूजुअल इंडियन रेलवे वॉशरूम, ये देखो। ये क्या है? दिख रहा है? कॉल कर लेना भाई जिसको भी करना हो। तो एक काम कर, तू मुझे फोन कर, ये मेरा सैमसंग का नंबर है, मुझे 4 बजे फोन कर। है? क्यों? कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये?